हर रोज मोहब्बत नहीं है तुमसे, मगर जख्म आज भी पुराना है। हर रोज मोहब्बत नहीं है तुमसे, मगर जख्म आज भी पुराना है। और इस इश्क की मंजिल नहीं है माना, मगर सफर उससे भी सुहाना है। नमस्कार, प्रणाम। मैं अभिषेक, ग्राम छोटी टंगड़ेला, थाना नवतपुर का निवासी हूँ। मैं ज़्यादातर श्रृंगार रस पे लिखना पसंद करता हूँ और आज एक बहुत ही अलग दर्द के साथ आप लोगों के समीप आया हूँ। चूर चूर हो गया। तो एक देखिएगा, एक बहुत ही अलग कविता, हालांकि ऐसा कुछ एक्सपीरियंस तो नहीं किया है मैंने, और मैं उम्मीद भी करूंगा कि ऐसा किसी को कभी एक्सपीरियंस करना भी ना मिले, पर एक काल्पनिक ही है, किसी की रियलिटी पर नहीं लिखा हूं, पर आपको काफ़ी रियलिस्टिक लगेगा। तो ना ही कोई वो शेर है, ना शायरी है, ना ही कविता है, बस एक कहानी है। याद रखिएगा, कहानी में 5 किरदार हैं: गुलाब, कांटे, माली, हवाएं और पक्षी। गुलाब यानी कि लड़की, कांटा लड़का, माली घरवाले, हवाएं समाज, पक्षी दोस्त। तो पढ़ता हूं हर किरदार को बता दिया हूं, ऐसे जोड़ कर देखिएगा। पहली 4 पंक्ति की, उसने खुद को गुलाब बताया, उसने खुद को गुलाब बताया, मुझे कांटा कह के छोड़ दिया। उसने खुद को गुलाब बताया, मुझे कांटा कह के छोड़ दिया। एक रोज बगीचे के माली ने आके मेरा गुलाब तोड़ लिया। एक रोज बगीचे के माली ने आके मेरा गुलाब तोड़ लिया। मैं रोने लगा, चिल्लाने लगा, मैं रोने लगा, चिल्लाने लगा, चीख चीख के गाने लगा। मुझे डर था कहीं मेरा गुलाब मुरझा न जाए, कहीं उसकी मुस्कुराहट पे बादल छा न जाए। फिर मैंने मदद मांगी इन हवाओं से, फिर मैंने मदद मांगी इन हवाओं से, जिनसे मेरा कोई नाता नहीं। अब बोलूं भी तो क्या बोलूं, इन्हें मोहब्बत समझ में आता नहीं। अब बोलूं भी तो क्या बोलूं, इन्हें मोहब्बत समझ में आता नहीं। अब कहने को तो कुछ बचा नहीं था, जीने की इच्छा भी जैसे मर गई। कहने को तो कुछ बचा नहीं था, जीने की इच्छा भी जैसे मर गई। पर मरने की ये खबर सुनकर मेरी गुलाब डर गई। पर मरने की ये खबर सुनकर मेरी गुलाब डर गई। उसने बोला इन पक्षियों से, उसने बोला इन पक्षियों से, मुझे मेरे कांटे का जख्म भरना है। जीवन साथ बिता नहीं पाए हम, पर अब उसके साथ ही मरना है। शुक्रिया शुक्रिया। जीवन साथ बिता नहीं पाए हम, पर अब उसके साथ ही मरना है। पर माली के डर से पक्षियों ने भी ना बोल दिया, पर माली के डर से पक्षियों ने भी ना बोल दिया। इधर कांटे की जान की खातिर गुलाब ने भी हाँ बोल दिया। इधर शुक्रिया शुक्रिया। इधर कांटे की जान की खातिर गुलाब ने भी हाँ बोल दिया। बैठ गई बेचारी मंडप में, बैठ गई बेचारी मंडप में, अपने कांटे का दिल तोड़ के। बैठ गई बेचारी मंडप में, अपने कांटे का दिल तोड़ के। घर बसाने निकल पड़ी वो कांटे को तन्हा छोड़ के। घर बसाने निकल पड़ी वो कांटे को तन्हा छोड़ के। गुलाब को ऐसा करता देख कांटा अंदर ही अंदर टूट गया। गुस्सा तो गुलाब पर था उसे, पर वो खुद से ही रूठ गया। गुस्सा तो गुलाब पर था उसे, पर वो खुद से ही रूठ गया। अब तो माली ने भी कांटे को अपनाने से इनकार कर दिया। अब तो माली ने भी कांटे को अपनाने से इनकार कर दिया। आज कांटे की इस मोहब्बत ने उसको ही लाचार कर दिया। आज कांटे की इस मोहब्बत ने उसको ही लाचार कर दिया। अब तो उसका दिल जैसे कोई फटा कमीज हो गया। अब तो उसका दिल जैसे कोई फटा कमीज हो गया। आखिर कब तक चुपचाप सहता वो, एक रोज कांटा दिमागी मरीज हो गया। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। आखिर कब तक चुपचाप सहता वो, एक रोज कांटा दिमागी मरीज हो गया। फिर इन बेशरम हवाओं को देखो, फिर इन बेशरम हवाओं को देखो, गुलाब को बेवफा बोलने लगे। फिर इन बेशरम हवाओं को देखो, गुलाब को बेवफा बोलने लगे। उसके चरित्र पे दाग लगाकर इधर उधर की किताबें खोलने लगे। उसके चरित्र पे दाग लगाकर इधर उधर की किताबें खोलने लगे। फिर
फिर बरसात के एक मौसम में बगीचे में कुछ नई घास आई है। फिर बरसात के एक मौसम में बगीचे में कुछ नई घास आई है। हवाओं ने खिड़की खोल कर देखा, माली के घर गुलाब की लाश आई है। फिर बरसात के एक मौसम में बगीचे में कुछ नई घास आई है। हवाओं ने खिड़की खोल कर देखा, माली के घर गुलाब की लाश आई है। तब समझ आया इन हवाओं को, तब समझ आया इन हवाओं को, गुलाब बेवफा नहीं इस बगीचे की रानी थी। हम माना कि ये अधूरी है पर यही कांटे और गुलाब की कहानी थी। शुक्रिया शुक्रिया।